तो गैस अभी हम तो गैस अभी हम यहाँ आ गए हैं और हमारे सामने यहाँ मीट पैट है। देखो लंबू आदमी। लंबू आदमी किसको बोला? ये मैं लंबू नहीं हूँ, मैं मीट पैट हूँ। और मीट पैट ना, मीट पैट के सामने सब पिद्दू होते हैं। क्या बकवास कर रहा हूँ। और ये तेरे हाथ में क्या है? और जी ये कैमरा है। कैमरा है कि बंदूक है? जी कैमरा है, हम ऐसे ही लेके घूमते। मेरे को बंदूक लग रही, कुछ तो गड़बड़ है। कैमरा नीचे कर। नहीं करूँगा। मैंने कहा कैमरा नीचे कर। नहीं करूँगा। आपको जो करना है कर लो। नीचे कर वरना खिड़की से बाहर फेंक दूँगा। मैंने कहा ना आपको जो करना है कर लो। मैं कैमरा नीचे नहीं करूँगा। तो तू ऐसे नहीं मानेगा। हाँ, कब से बोल रहा था कैमरा नीचे कर, कैमरा नीचे कर। देखा दोस्त तू, ऐसे इविल मिथ पैट से पंगा नहीं लेना चाहिए, वरना मैं तुम्हें ऐसे ही खिड़की से बाहर फेंक दूंगा। हा हा हा।